राधे कृष्णा फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ऑलराउंडर उत्तराखंडी। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन को प्रेस कीजिए। आज मैं आपके सामने एक ब्लैक कलर की कॉटन सिल्क साड़ी का रिव्यू करूंगी, जो कि मैंने अमेज़न से मंगाई है। तो चलिए देखते हैं इसका रिव्यू। आप ही के सामने इसकी पैकेट खोलते हैं। ये साड़ी येलो कलर में भी मंगाई है मैंने, और येलो कलर भी इसका बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छा है। जैसे पिक में दिखाया गया येलो कलर उससे थोड़ा डार्क कलर है, पर अच्छी है येलो कलर की साड़ी भी। ये देखिए, जो ब्लैक कलर की साड़ी है इसमें रेड कलर का जरी वर्क हो रखा है। पूरी साड़ी में ये जरी वर्क है, और इसमें जो पल्ला है वो रेड कलर का है। देखिए, साड़ी बहुत ही सुंदर है, मुझे साड़ी बहुत पसंद आई। इस साड़ी में इन्होंने ऊपर की साइड पतला बॉर्डर दे रखा है, और नीचे की साइड आपको चौड़ा बॉर्डर मिलेगा। जो बॉर्डर्स हैं उनमें गोल्डन और रेड कलर का वर्क हो रखा है। ये देखिए, बॉर्डर में जरी वर्क बहुत ही अच्छा बॉर्डर है, और इसमें मोर बने हुए जगह जगह। मुझे इसका बॉर्डर काफ़ी सुंदर लगा। इसकी प्राइस ओनली 779 रुपीज़ है। तो 779 रुपीज़ में साड़ी बहुत अच्छी है। और जो इसका फैब्रिक है ये भी कॉटन सिल्क है, तो काफ़ी अच्छा फैब्रिक है। और ये साड़ी पहनकर बहुत फुली फुली सी साड़ी है, और कंफर्टेबल काफ़ी है, मुझे बहुत अच्छी लगी। और इसमें आप देख सकते हैं जरी वर्क हो रखा, मोर बना हुआ और फ्लावर्स बने हुए जगह जगह। तो मुझे छोटे छोटे मोर और ये जो फ्लावर्स है काफ़ी सुंदर लगे। ये जो साड़ी है काफ़ी कंफर्टेबल है। इसमें जो पल्ला है ये गोल्डन कलर का और रेड कलर का है, मिक्स है। तो ये गोल्डन और रेड कलर का मिक्स है पल्ला, अच्छा लगा। थोड़ा कम पोर्शन है पल्ले का, पर सही है। ये साड़ी बहुत कंफर्टेबल है, और इससे पहनने में मुझे थोड़ी सी भी प्रॉब्लम नहीं हुई। ये देखिए, ये इस साड़ी का ऊपर का बॉर्डर है, ये बॉर्डर इन्होंने कम दे रखा है, तो ठीक है। ये बॉर्डर भी बहुत अच्छा लगा मुझे। इस साड़ी में आपको और कलर भी मिलेंगे। एक ब्लू कलर है, एक येलो कलर है और एक रेड कलर है। ये 3 और कलर हैं इस साड़ी के, तो आप कोई से भी कलर मंगा सकते हैं। इस साड़ी की लेंथ इन्होंने 6.20 मीटर दे रखी है, और सेलर के अकॉर्डिंग ये इसमें ब्लाउज अटैच्ड था, लेकिन मुझे ब्लाउज अटैच्ड बिल्कुल नहीं मिला। हमें इसी साड़ी से ब्लाउज काटना पड़ेगा, लेकिन अगर हम इससे ब्लाउज काटेंगे तो इसकी लेंथ कम हो जाएगी। अभी बहुत अच्छी लेंथ है, और प्लेट से भी बहुत अच्छी पड़ रही है, तो फिर मैं इस साड़ी से ब्लाउज नहीं काटूंगी, मैं इसका अलग ही ब्लाउज बनाऊंगी। वैसे है मेरे पास, तो उसी ब्लाउज के साथ मैं इस साड़ी को पहनने वाली हूँ। और जो येलो कलर की साड़ी है उसके साथ भी जो ब्लाउज पहले से ही था वही पहना है, तो आप भी ये कर सकते हैं। और हाँ, इसको वॉश करने के बाद, येलो कलर की साड़ी को मैंने वॉश किया है, बिल्कुल भी चेंज नहीं हुई है, कलर नहीं निकला है इसका, और फैब्रिक भी वैसे ही रहा है। मैंने हैंड वॉश किया है, मशीन में बिल्कुल मत धोइएगा, क्योंकि अगर फैब्रिक को मशीन में धोते हैं तो थोड़ा ख़राब हो जाता है। तो मैंने इस साड़ी को हैंड वॉश किया, और वैसी की वैसी ये साड़ी येलो कलर की, ब्लैक वाली साड़ी अभी धोई नहीं है। तो आप लोगों को कैसा लगा मेरा रिव्यू, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोगों को एक गुड न्यूज़ देनी थी, क्योंकि आप सब मेरी एक फैमिली हो। मेरा चैनल मोनेटाइज्ड हो चुका है, तो मुझे बहुत खुशी हो रही है, और मैं ये खुशी आप लोगों के साथ बांटना चाहती थी, क्योंकि आप लोग मेरी एक फैमिली हो। आप लोगों के प्यार के ही कारण आज मेरा चैनल मोनेटाइज्ड हो चुका है। अब मेरे चैनल पे आप लोगों को ऐड दिखाई देंगे, तो बस यही खुशी आप लोगों को बतानी थी। तो मैं आप लोग सबको बहुत बहुत ज़्यादा ही थैंक्स कहना चाहूँगी। थैंक यू सो मच मुझे इतना प्यार देने के लिए, और मैं चाहती हूँ कि आगे भी आप लोग मुझे ऐसे ही प्यार देते रहिएगा। और अब मैं कोशिश करूँगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप लोगों के लिए बना पाऊँ। तो बस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे आप लोगों को ऐसे ही वीडियो मेरे मिलते रहें। थैंक यू। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन को प्रेस कीजिए।